आंध्र प्रदेश के पुलमपेट मंडल में आमों से लदा एक ट्रक पलट गया, जिसकी वजह से कम 9 मजदूर हलाक और 12 जख्मी हो गए। बताया जाता है कि जब यह ट्रक रेड्डी चेरू इलाके के करीब पहुंचा तो ड्राइवर ने तवाजुन खो दिया और ट्रक उलट गया, जिसके नतीजे में मजदूर आमों के नीचे दब गए। इस हादसे पर जिले के इंचार्ज वजीर BC जनार्दन रेड्डी और वजीर राम प्रसाद रेड्डी ने गहरे रंजो गम का इजहार किया है। उन्होंने मुतासिरा ख़ानदानों को हर मुमकिन मदद फराहम करने और ज़ख्मियों को बेहतर इलाज फराहम करने के अहकामात जारी किए हैं।